ये चोर बच्चों के खिलौने को न्यू ईयर पार्टी के लिए चोरी करके ले जा रहे हैं। आज उनके गाड़ियों को पैर से मारकर तोड़ देंगे। चलिए देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से अच्छा बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन तुम्हें भी मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और जाते जाते बेटा कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। तो पापड़ी बन गया।